अद्भुत, अविश्वसनीय और अकल्पनिक है। ये हवा के साथ कदम ताल करता है। ये 1 महीने में 1000 किलोमीटर तक उड़ सकता है और इसके 3 मीटर लंबे पंख गजब की उड़ान देते। बिना रुके ये पूरे समुद्र का चक्कर लगा लेते हैं। इसका नाम है एल्बाट्रॉस। समुद्र का ये जाबाज पक्षी अब ये समुद्र को लुटेरों और चोरों से भी बचाए। इसे प्यार का प्रतीक भी माना जाता है। अपनी जिंदगी की शुरुआत के 6 साल तक वो बिना रुके उड़ता है। अमेरिका में रहने वाला ये पक्षी अगर चाहे तो 50 साल बिना उड़े। इस तरह की गजब की फैक्ट्स के लिए मुझे सब्सक्राइब जरूर।